Cartoon Stories। एक बार की बात है, एक भव्य राज्य में एक राजा मिदास नामक रहता था। वह अथाह संपत्ति वाला था। उसका महल झिलमिलाते खजानों से सजा हुआ था, लेकिन चाहे उसके पास कितना भी सोना हो, वह हमेशा और अधिक चाहता था। एक दिन जब मिदास अपने बगीचे में घूम रहा था, वह अचानक एक रहस्यमय बूढ़े व्यक्ति से टकराया, जो एक बहती हुई चोगे में था। आप परेशान लग रहे हैं महाराज, बूढ़े व्यक्ति ने कहा। मेरे पास सब कुछ है, फिर भी यह कभी पर्याप्त नहीं होता। मैं चाहता हूं कि जो कुछ भी मैं छूऊं वह सोना बन जाए। बूढ़े व्यक्ति ने पूछा, क्या आप निश्चित हैं? सोना चमक सकता है, लेकिन यह आत्मा को पोषण नहीं देता। लोभ से अंधे मिदास ने उत्सुकता से सिर हिलाया। मैं निश्चित हूं। बूढ़े व्यक्ति ने अपना हाथ उठाया। एक चमकदार बिजली गिरी और बूढ़ा व्यक्ति हवा में गायब हो गया। उत्साहित होकर मिदास अपनी नई शक्ति का परीक्षण करने दौड़ा। उसने एक गुलाब छुआ और वह सोने में बदल गया। उसने एक पेड़ छुआ और वह भी सोने में बदल गया। खुशी से हंसते हुए वह अपने महल में दौड़ा, सब कुछ सोने में बदलते हुए, अपना सिंहासन, अपनी पेटी, अपनी तलवार। लेकिन उसकी खुशी क्षणिक थी। जब उसने बैठकर खाने की कोशिश की, उसका भोजन सोने में बदल गया, इससे पहले कि वह उसके होंठों तक पहुंचा। भूख उसे सताने लगी, लेकिन कोई भी भोजन उसके शापित स्पर्श से बच नहीं सकता था। तभी उसकी छोटी बेटी कमरे में दौड़ते हुए आई। पिता! उसने चिल्लाया, उसे गले लगाते हुए। मिदास सन्न रह गया। पीछे हटने की कोशिश की, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। एक पल में वह निर्जीव सोने की मूर्ति बन गई। भय और दुख ने उसके हृदय को भर दिया जब उसे अपने किए का एहसास हुआ। घुटनों के बल गिरकर वह रो पड़ा। कृपया यह श्राप हटा लो, मैं मूर्ख था। जैसे उसकी प्रार्थना का उत्तर मिल गया हो। बूढ़ा व्यक्ति फिर से प्रकट हुआ। क्या तुमने अपना पाठ सीख लिया, राजा मिदास? मिदास फूट फूट कर रो पड़ा। हाँ, सोने का कोई मूल्य नहीं यदि प्यार और जीवन नहीं है। बूढ़े व्यक्ति ने सिर हिलाया और शाप हटा लिया। मिदास की बेटी फिर से जीवित हो गई और उसके हाथों से सुनहरी चमक गायब हो गई। उस दिन से मिदास ने सच्चे सुख को संजोया। धन नहीं, बल्कि प्रेम, परिवार और जीवन की साधारण खुशियां। और इस प्रकार उसने बुद्धिमानी से शासन किया, हमेशा याद रखते हुए कि सबसे बड़ी दौलत सोने से नहीं बनती। Please like, share and subscribe।